हेलो दोस्तों, कैसे हो आप लोग। आपका स्वागत है मेरे चैनल पर। तो आज हम बनाने वाले हैं पेपर कॉर्न चिकन ऑयल फ्राई। तो आंध्र प्रदेश की डिश है, साउथ इंडियन की। तो ऑयल फ्राई बनाएंगे। वीडियो में लास्ट तक बने रहे। कैसे बनती है, क्या क्या पड़ता है, वो आपको हम सब दिखाएंगे और बताएंगे। तो वीडियो में लास्ट तक बने रहो। तो शुरू करते हैं रेसिपी। तो पेपर चिकन ऑयल फ्राई के लिए हमने लेग वाले बोनलेस लिए हैं। ये देख सकते हो, लेग के पीस हैं, हमने काट के रखे हैं। इस प्रकार आपको छोटे छोटे पीस काट लेना है। ये देख सकते हो, ये देखें। इसको आप मैरिनेशन करेंगे हम सब। फर्स्ट मैरिनेशन, सबसे पहले डालेंगे हम इसमें ब्लैक पेपर। ये देख सकते हो, ब्लैक पेपर प्रेस किया हुआ है। थोड़ा ज़्यादा मात्रा में डालेंगे क्योंकि ब्लैक पेपर फ्राई चिकन। गार्लिक और जिंजर पेस्ट है। उसके बाद डालेंगे इसमें कड़ी लीव्स चॉप किए हुए। कड़ी लीव्स के बाद डालेंगे ग्रीन चिली चॉप। और उसके बाद डालेंगे हम इसमें ज़ीरा और धनिया पाउडर का मिक्स है ये, वो इसमें ऐड करेंगे। और उसके बाद डालेंगे थोड़ा सा चॉप गार्लिक, देख सकते हो। और उसके बाद डालेंगे हम इसमें कश्मीरी चिली और रेड चिली पाउडर, स्वाद अनुसार नमक। राइस का आटा है, चावल का आटा, ये देख सकते हो, थोड़ा सा लेना है हमको इसमें। कॉर्नफ्लावर और एक लेमन जूस। इसको करेंगे अब हम मिक्स, ये देख सकते हो। मैरिनेशन करेंगे इसको अच्छे से। बहुत ही इजी रेसिपी है और जल्दी बनने वाली है। स्टार्टर रेसिपी है ऑयल फ्राई। थोड़ा सा डालेंगे हम इसमें वाटर, फिर इसको कर लेंगे मिक्स। तो फ्रेंड देख सकते हो, मैरिनेशन हो चुका है। अभी हम इसको ऑयल फ्राई करने वाले हैं। तो दिखाते हैं आपको कैसे करना है। तो फ्रेंड देख सकते हो, ऑयल हमारा गर्म है। इसको हम छोड़ देंगे ऐसे एक एक करके। देख सकते हो, बहुत ही इजी और आसान रेसिपी है। थोड़ा सा टाइम में बन चुकी है, ये देखें। वैसे ही हम इसको सारा छोड़ देंगे। तो फ्रेंड्स ये देख सकते हो, ये हमने छोड़ दिया है और थोड़ी देर पकने देंगे इसको हम, 3 से 4-5 मिनट तक। उसके बाद इसको निकालेंगे, आपको दिखाते हैं। एकदम फर्स्ट क्लास रेसिपी है। घर पे ट्राई करो और हमें कमेंट करके बताओ। तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब भी करो साथ में। तो फ्रेंड्स देख सकते हो, ये हो चुका है। अभी इसमें हमको थोड़ा सा डालना है कड़ी लीव्स और ग्रीन चिली, ये देख सकते हो। इसको भी हम इसके साथ सौते करेंगे, एकदम से डालेंगे और निकालेंगे, ये देख सकते हो। तो गाइस देख सकते हो, हो चुका है। और प्लेटिंग करेंगे हम इसको केले के पत्ते में, ये देख सकते हो। बहुत ही टेस्टी रेसिपी है। घर पे ट्राई करो और हमें कमेंट करके बताओ कैसी लगी। और ऐसे ही वीडियो देखने के लिए चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर करें। फिर मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए आपको करते हैं बाय बाय।